हेलो दोस्तों, ये है प्रेशर कन्वर्टर वाल्व और हम आज इसको आप रिप्लेस करना सीखेंगे और इसके अंदर जो नॉइज है इसको ख़त्म करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, अभी हम इसको ओपन कर रहे हैं, रिमूविंग टाइम है, तो इसको थोड़ा हिसाब से खोला जाए, सावधानी से। ये हमारे वैक्यूम पाइप्स हैं, इनको होस पाइप बोला जाता है। आप लोगों के सामने न्यू पार्ट और ओल्ड पार्ट रखा हुआ है, देख सकते हो आप। चलो, अब हम लोग न्यू पार्ट को इंस्टॉल कर रहे हैं। देख सकते हो किस तरीके से इंस्टॉल किया जा रहा है, बिल्कुल सावधानी से केयरफुली इंस्टॉल किया जा रहा है। और इस कपलर को थोड़ा आराम से बैठाएं, ये ब्रेक भी हो सकता है। अब आप लोग देख सकते हो, बिल्कुल हमारी जो पहले वाली नॉइज़ थी बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है और इंजन का जो साउंड है बिल्कुल चेंज हो चुका है। थैंक यू दोस्त।